नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल शानोज़ किचन में। दोस्तों, आप जानते हैं कुछ दिन में होली आने वाला है और होली में दही बड़ा ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। दही बड़ा तो हर घर में बनना ही बनना है, क्योंकि उसके बगैर तो हम लोग होली सोच ही नहीं सकते। तो चलिए आज हम लोग बनाते हैं दही बड़ा। इसके लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम सफ़ेद उड़द लिया है। इसे हमें अच्छे तरह से धो लेना है, साफ़ कर लेना है, कोई गंदगी नहीं रहनी चाहिए। और 100 ग्राम मूंग का दाल लिया है, इसे भी अच्छे से धो लेना है। दाल को धोने के बाद कम से कम हमें इसे 4 से 6 घंटे तक फूलने के लिए दे देना है। हो सके तो एक रात पहले भी दे सकते हैं, इससे हमारा दाल बहुत अच्छी तरह से फूल जाएगा। दाल जितना अच्छा फूलेगा हमारा बड़ा उतना ही अच्छा बनेगा। देखिए हमारा दाल फूल गया है और कितना अच्छा बना है। एक मिक्सर जार ले लेंगे हम लोग और इसे पीस लेंगे। याद रहे ज़्यादा पीसते समय हमें इसमें ज़्यादा पानी नहीं मिलाना है, क्योंकि इससे हमारा बैटर काफ़ी पतला हो जाएगा और फिर फ्राई करते समय हमें दिक्कत आएगा और शेप भी अच्छा नहीं आएगा। हो सके तो हमें इसे 2 बार में पीसना है। इसमें मैंने यहाँ पे थोड़ा ही पानी मिलाया है। देखिए हमारा बैटर पीस के तैयार हो गया है और इसे हमें दरदरा ही पीसना है, ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। फिर हम इसे एक बाउल में खाली कर लेंगे। मिक्सचर को बाउल में खाली करने के बाद हमें एक तरफ से कम 5 मिनट फेंटना है। इससे हमारा मिक्सचर काफ़ी हल्का हो जाएगा और जो बड़े बनेंगे वो काफ़ी सॉफ्ट और हल्के बनेंगे। इसे चेक करने के लिए हम थोड़ा सा अपना मिक्सचर पानी में डालेंगे। देखिए वो तैरने लगेगा अगर हल्का बड़ा हमारा हल्का बनेगा तो। देखिए हमारा मिक्सचर पानी में तैर रहा है, इसका मतलब ये अब फ्राई करने के लिए तैयार है। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक, भुनी हुई कुटी हुई जीरा, थोड़ा सा चॉप्ड अदरक डालेंगे हम इसमें और थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा मिर्च हम लोग इसमें डालेंगे। चुटकी भर हम लोग इसमें हींग भी डालेंगे और एक बार फिर से हम मिक्सचर को अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए हमारा मिक्सचर अब तैयार है। एक कढ़ाई में हम लोग वेजिटेबल ऑयल लेंगे। ध्यान रहे ऑयल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। इसे हम लोग शुरुआत में मीडियम टू लो पे ही रखेंगे और फिर धीरे धीरे हम लोग एक एक करके इसमें बड़े को छोड़ते जाएंगे। देखिए बड़ा हमारा तेल के ऊपर में ही है, इससे पता चल रहा है कि हमारा बड़ा जो है वो बिल्कुल हल्का बना है। एक बार जब हम अपने बड़ों को डाल लेंगे तो हम लोग फ्लेम को मीडियम हीट पे कर देंगे। इसमें बीच बीच में हम लोग पानी का छींटे मारते रहेंगे। इससे हमारा बड़ा जो है सॉफ्ट भी बनेगा और काफ़ी टेस्टी भी बनेगा। जब 2-3 मिनट हो जाए और बड़ा हमारा एक तरफ से थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए तो हम इसे पलट देंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारे बड़ों में। देखिए जब हमारा बड़ा जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे, एक स्पाइडर की हेल्प से निकाल लेंगे। दूसरा बैच भी हम बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों हमारे बड़ों का कलर कितना अच्छा आया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन आया है। ये बिल्कुल क्रिस्प और कुरकुरे लग रहे हैं। इसे हम ऐसे स्नैक्स में भी शाम में ले सकते हैं, बच्चों को ये काफ़ी अच्छा लगेगा। एक बाउल में मैंने यहाँ पे 400 ग्राम दही लिया है। इसमें मैंने लगभग 2.5 चम्मच के चीनी मिलाया है और आधा चम्मच नमक चीनी को बैलेंस कर देता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे गुनगुना पानी लिया है और बड़ों को कम से कम 15 से 20 मिनट इसमें फूलने के लिए दे देना है। इसमें मैंने 1 चुटकी भर नमक भी मिलाया है।
ये देखिए हमारे बड़े जो हैं बिल्कुल फूल गए हैं और बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार हैं। आइए अब हम इन्हें सर्व करने के लिए प्लेट में निकालते हैं। जितने भी बड़ों की हमें ज़रूरत हो उनका पानी हमें पहले निचोड़ लेना है। पानी अच्छे से निचोड़ना है, क्योंकि अगर पानी रहेंगे तो हमें खाने में टेस्ट अच्छे नहीं आएंगे। बड़े अगर थोड़ा टूट भी जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए मैंने एक एक करके सारे बड़े निकाल लिए हैं। अब इनके ऊपर हमें दही डालना है। दही अच्छी क्वांटिटी में डालना है, क्योंकि बड़ों के ऊपर अगर दही में कमी आएगी तो हमें टेस्ट में उतने अच्छे नहीं लगेंगे। दही अच्छे से डालने हैं और बिल्कुल गाढ़े गाढ़े दही डालने हैं। इसके बाद मैंने यहाँ बड़ों के ऊपर खट्टी मीठी चटनी डाली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे हरी चटनी डाली है। ये धनिया और पुदीने से मिला के बनी हुई है। आप चाहिए तो इसके जगह मिंट सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा छीटा है, पाउडर है ये। थोड़ी सी देगी मिर्च और ये लीजिए हमारा दही बड़ा तैयार है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है ये। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर रेसिपी और वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।